पकड़ ना साला ये भी हाथ पकड़ के यार तेल वेस्ट हो जाता है हाथ अंदर जो तेल डालता है। रोल लगा दूं? हाँ बोलो। चिकन चिकन रोल कितने का? चिकन रोल 100 रुपये बनाना है चिकन रोल ना। हाँ जी 50 रुपीज़ 50 दो 100 का पकड़ लियो। हाँ 200 के लेके आना। सीप वाला भी खा सकते हैं वैसे। नहीं 200 का लेके आना। ना 200 अरे कौन सा रोल पैक करके रखेगा? प्लीज एक रोल ना ये वाला दो में कर देना एक प्लेन चिकन